अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्थ लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज से खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं अपनी वीडियो एक अपने बहुत ही प्यार वाले दोस्त अपने भाई छोटे भाई शमस भाई के लिए जो सऊदी अरेबिया में जद्दा में होते हैं, उनकी फरमाइश पर इस पेड़ की मैं वीडियो बनाने लगा हूँ। ये इसलिए बना रहा हूँ कि ये बच्चे इस पेड़ के जेठ में उनके लिए बाजियों के लिए कंटेंडर हैं। तो मुझे शमस भाई का कल फ़ोन आया रात को व्हाट्सएप पर कि शमाल भाई मुझे उस पेड़ का ज़रा शो करवा दें। तो मैंने बोला अगर शमस भाई को शो करवाऊंगा तो फिर सब दोस्त सब भाइयों के लिए उनके भी शो करवा देते, इसमें कोई इशू नहीं है। तो ये शमस भाई आपके लिए और आपकी मोहब्बत के लिए फ्रेंड्स, ये मेरे हाथ में मेल है। ये ओरिजिनल चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब का 41 नंबर मेल, 41 नंबर सुनारा, 41 नंबर मेल। फ्रेंड्स, इस पेयर के बच्चे उनके पास जेठ के लिए कंटेंडर हैं। तो बाकी मोर खाना उड़ना नसीबों की बात होती है। बाकी उनके ये हॉट फेवरेट जो पीसीज हैं उनमें से ये इसका बच्चा आ रहा है। ये इस मेल का पर ये ओरिजिनल चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाला 41 नंबर 41 नंबर मेल। ये इस मेल का दूसरा पर। ये एक सेकेंड, इस मेल का फुल व्यू। ओहो फ्रेंड्स, इनको पकड़ा नहीं जाता, ये सिर्फ इसलिए बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। ये ओरिजिनल चौधरी सफ़ी मोहम्मद भट्टी साहब वाला 41 नंबर मेल, इसका फुल व्यू। अब मैं आपको इसकी पेयर की जो फीमेल है उसका शो करवाता हूँ। फ्रेंड्स, अभी जो आपके साथ मैंने मेल शेयर किया है 41 नंबर, उसके साथ ये मैंने फीमेल लगाई हुई है। तो ये ओरिजिनल हमारी चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाली ब्रीड में से ओरिजिनल 10 नंबर फीमेल, ये उस मेल के साथ हमने इसका पेड़ लगाया हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसके बच्चे कंटेंडर। तो मैं आपको इस फीमेल का शो करवाता हूँ। ये ओरिजिनल बड़ी 10 नंबर फीमेल। लास्ट वीक मैंने एक वीडियो अपलोड की थी बड़ी दुबई वाली फीमेल 10 नंबर की। ये उस बड़ी फीमेल दुबई वाली की ये पट्टी है आगे से। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये चेट के लिए कंटेंडर है मेरे भाई शमस भाई के पास। तो बेसिकली वो खुद तो जद्दा में है सऊदीया में, और उनकी पीछे जो छत है वो सियालकोट में है। तो ये इस फीमेल का पर शमस भाई, ये आपकी फरमाइश पर ये उस 41 नंबर फीमेल अपना 41 नंबर मेल के साथ ये फीमेल लगाई हुई है। मेल 41 41 नंबर और फीमेल ओरिजिनल 10 नंबर, ये पेयरिंग में की हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके बच्चे जेट के लिए कंटेंडर है शमस भाई के पास सियालकोट में। ये इस फीमेल का फुल व्यू। अब आपको मैं पेयर इकट्ठा छोड़ के शो करवाता हूँ। ये इस पेयर का फुल व्यू। ये आगे 10 नंबर फीमेल, ये बैक पे
41 नंबर, 41 नंबर मेल। अल्हम्दुलिल्लाह चैंपियन, माँ बाप के चैंपियन बच्चे। और उम्मीद है कि मेरे भाई के पास ये इंशाल्लाह जेठ में जिस टाइम खाएंगे बच्चे इसके, अभी 1.5 कली 2 कली के नहीं हुए। तो शमस भाई जी आपकी फरमाइश पर ये 6 नंबर पेयर है जो आपको बहुत पसंद है, आपके फेवरेट जो बच्चे हैं उनमें से ये पेयर, इस पेयर के बच्चे आपके पास ये 6 नंबर पेयर। लेकिन ये मैंने अपना 6 नंबर डाला हुआ है, लेकिन ये ओरिजिनल चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब वाले पैडी कबूतर। ये फ्रंट पे 41 नंबर मेल और बैक पर ये 10 नंबर फीमेल। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक, ज्यादा से ज्यादा शेयर और यूट्यूब चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कर दें। आपकी मोहब्बतों का, आपकी चाहतों का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।